एक नींबू को अच्छे से गैस पे भून लें। अब इसको भूनने के बाद इसका रस निकाल लीजिए। अब इस रस में डालिए थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सा त्रिकटु और 1 चम्मच शहद। लंबे समय से चली आ रही खांसी को ये रेमेडी चुटकियों में ठीक कर सकती है। गले में दर्द की शिकायत, बलगम का अटकना, सुबह उठते ही छींकों का बार बार आना, इन सारी समस्याओं को ठीक करने की नेचुरली ताकत है। इस मिक्सचर का 1 चम्मच आधे कप गर्म पानी में सुबह शाम खाना खाने के बाद लेना शुरू किया। न सिर्फ खांसी की समस्या को ठीक करेगी बल्कि आपकी इम्यूनिटी को भी स्ट्रॉन्ग करेगी। केमिकल फ्री और बिल्कुल नेचुरल, बिना किसी साइड इफेक्ट।